एक बार की बात है, एक जंगल में बहुत सारी चिड़िया रहती थी। एक दिन काले बादल छा गए और तूफान आने वाला था। सभी चिड़िया अपने अपने घोंसले ठीक करने लगी। लेकिन एक आलसी चिड़िया बोली, अरे बादल तो रोज आते हैं, घोंसला बनाने में क्या रखा है। वह मस्ती करने लगी। तूफान आया और तेज बारिश शुरू हुई। जिन चिड़ियों ने में मेहनत की थी, आलसी चिड़िया का घोंसला टूट गया और उसे ठंड और भीगने से बहुत कष्ट हुआ। उसे समझ आया, मेहनत का फल ही सुख है। सब्र कराइब करो नहीं तो तुम्हारी माँ मर जाएगी।